मुझे विश्वास है कि जो तेज गति से अब कतरा से बनिहाल का कनेक्शन रेलवे का बन रहा है, जिसके तेज गति से चेनाब ब्रिज, अंजी ब्रिज पे काम चल रहा है, जिस प्रकार से अलग अलग टनल्स को जोड़ा जा रहा है, मैं समझता हूं जल्द ही भारतीय रेल कन्याकुमारी से कश्मीर तक एक नेकलेस में पिरो देगी पूरे भारत को। और ये काम जो कई वर्षों से अटक जाता था, कभी कोई गलत गतिविधियां, कभी कोई आतंकवादी गतिविधियों से काम में नरमी गर्मी आती थी, अब आपके आशीर्वाद से, आपके सानिध्य में ये काम तेज गति से बनकर अगले 2.5 वर्ष के अंदर ये कनेक्शन भी जुड़ जाएगा। और पहली बार भारत के 75 वर्ष के इतिहास में 15 अगस्त 2022 के पहले भारतीय रेल कश्मीर से कन्याकुमारी तक जो सबका सपना है उसको जोड़ देगी।